हेलो दोस्तों, काव्या मेडिसिन में स्वागत है। मैं आज लेके आ चुका हूँ मैकबेरी ड्रॉप, जो छोटे बच्चे में यूज होता है। खांसी आ रहा है और सर्दी है, सीने में दर्द हो रहा है, खांसते खांसते कफ आ जा रहा है, उसमें बहुत ही बढ़िया काम करता है। इसको यूज कर सकते हैं और इसका MRP का बात करें तो 75 रुपया पड़ेगा। बहुत ही बढ़िया ये सिरप है, इसको 3 टाइम यूज करिए। खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया है, छोटे बच्चे के लिए इसको यूज कर सकते हैं आप।